नमस्कार। मैं डॉक्टर लक्ष्मण धनवाही। मैं फिर वापस आया हूँ आपको कोरोना वायरस के बारे में कुछ और चीज़ें बताने के लिए। कल अपन ने हाथ धोने की टेक्निक सिखाया है। एज ऑफ टुडे 30 मार्च 7.5 लाख लोगों को कोरोना वायरस इन्फेक्शन हो रखी है। कम से कम 36,000 या 36,000 लोगों की मृत्यु हो चुकी है। तो इस वायरस को रोकने का एक ही उपाय है कि उसकी स्प्रेड हम बंद करें। सबसे पहला उपाय हाथ वॉश करने का कल अपन ने सीखा है। आज मैं बताऊंगा ये दूसरा, ये स्प्रेड फ्रॉम द एयर, ड्रॉपलेट्स, एयरबॉर्न कैसे बंद करना है। कोरोना वायरस में 4 इंपॉर्टेंट चीज़ें हो सकती है। नंबर 1, आपको हाई फीवर आ सकती है। 102, 103, 104 बहुत हाई टेम्परेचर्स रहती है, या सिर्फ फीवर ही स्टार्ट हो सकती है बिना कुछ सिम्टम्स के। नंबर 2, आपको शायद डायरिया या बहुत स्टमक पेन हो सकती है। तीसरा, सर्दी, खांसी और ज़ुकाम। ये तीसरी बात जो है, खांसी, ये बहुत इम्पॉर्टेंट है क्योंकि इस तरह से 90% ऑफ बीमारी फैलती है। दिस इज़ द कॉमनेस्ट वे दिस इन्फेक्शन स्प्रेड्स। ओके, जब आदमी खांसता है तो वो बहुत तेज़ी से ये छींटें निकलती है मुंह से। मैं आपको एक पिक्चर दिखाऊंगा, ये साइंटिफिकल पिक्चर है। खांसी कैसे दिखता है, ये एक नेगेटिव फोटोग्राफी ऑफ खांसी है। इसमें आप देख रहे हो कि जो आदमी यहाँ पे खांस रहा है या स्नीज कर रहा है, उसके मुंह से निकले हुए पार्टिकल्स, जो छींटे, तो यू कैन सी दैट ये बड़े छींटे और छोटे छींटे हर तरह के होते हैं। जो बड़े छींटे होती है वो आपको पता लगेगा, कोई छींकता है, खांसता है पास में, यू कैन फील दैट वेटनेस। बट जो माइक्रो पार्टिकल्स होते हैं, छोटे पार्टिकल्स, ये आप फील नहीं कर सकते हो। द स्पीड द विथ विच दीज पार्टिकल्स कम आउट ऑफ द माउथ, माने जितनी स्पीड से आती है, एटलीस्ट 200 टाइम्स द स्पीड ऑफ नॉर्मल एयर। सो जैसे आदमी खांसता है वो बहुत तेजी से स्प्रेड होती है, और ये स्प्रेड 6 फुट तक जा सकती है। दैट्स वाई ये बहुत बहुत इम्पोर्टेंट है। तो अपन को ये छींटों से बचना बहुत ज़रूरी है। इसको हम लोग बोलते हैं एरोसॉल्स, और दिस इज व्हाट कॉल्ड एज एयरबॉर्न स्प्रेड और ड्रॉपलेट्स। ये जो ड्रॉपलेट्स है, इससे ये बीमारी फैलती है। ये 90% ऑफ द टाइम दिस इज हाउ एक आदमी से दूसरा आदमी को इन्फेक्शन होता है। तो मैं आपको बताऊंगा कि जो आदमी खांस रहा है उसको मास्क पहनना ज़रूरी है। जो आदमी नहीं खांस रहा है तो उसको प्रॉब्लम है। तो आप जिसको खांसी है, अगर मास्क कुछ भी नहीं है तो एटलीस्ट आप अपने एल्बो रख के उसके अंदर खांसिए ताकि दूसरों को बचाए। अगर आपको सर्दी जुकाम हो रही है तो ज़रूर ये मास्क पहनिए। ये सिंपल पेपर मास्क ऐसे पहन लीजिए, एंड उसके अंदर खांसेंगे ना तो वो एरोसॉल स्प्रेड नहीं होएगा। सो इससे बहुत बचा सकते हैं। दिस सोशल डिस्टेंसिंग का मतलब ये है कि एक आदमी से दूसरा आदमी एटलीस्ट 6 फुट दूरी पर रहना बहुत ज़रूरी है, ताकि कि वो छीके तो भी वो छींटे आपके ऊपर ना गिरे। तो इसलिए ये लॉकडाउन ये सब चल रहा है ताकि कि सोशल डिस्टेंस मेंटेन किया जाए और इन्फेक्शन को बंद किया जाए। आप ये बातें सबको बताइए और सबको सिखाइए क्यों ये बहुत ज़रूरी है। और कोई क्वेश्चन है तो मुझे पूछिए। हम लोगों ने जो ये पब्लिक वीडियो शुरू करी है, प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। हम लोग हर दिन एक बहुत इम्पॉर्टेंट बात है आप तक पहुंचाएंगे, अब तक पहुंचाएंगे। थैंक यू।